मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो भाई लोग, आज हम जा रहे हैं पंचगांव और सारे के सारे लोग छोड़ के निकल चुके हैं फिर से, क्योंकि मैं आज फिर लेट हो गया था। और काफिला देख लो भाई, यहाँ पे इतना खतरनाक हो चुका है। और अभी हमें लगेगा टाइम पहुँचने में, और देखते हैं यार वहाँ जाके ही मुलाकात हो पाएगी। सीधे मिलेंगे आपको पंचगांव, फिर उधर से आके बनाएंगे ब्लॉग। भाई बर्नआउट मार दिया और हम सीधे निकलते हैं भाई पंचगांव। काफी लंबा रास्ता है भाई लोग, और वो तो आसानी से हाथ भी नहीं आएंगे अभी। लग रहा है ना इस बार ब्लॉग सीधा वापस आते हुए बनेगा सही से। तो गाइस कैमरा करता हूँ मैं बंद और सीधा मिलता हूँ आपको वापसी में आते हुए। तो गाइस बर्नआउट लग चुका है, ये देखो टायर की हालत। कोई सा मुझे ऐसा लग रहा है पंचर भी खुल चुका है, क्योंकि अभी टायर की हवा पूरी निकल चुकी थी। टायर की हवा दोबारा भरवा के लानी पड़ गई। गाइस मज़ा आ गया है। देखो यार पूरा यहाँ पे लाइन बहुत तगड़ा है यहाँ पे आज, बहुत ही ज़्यादा तगड़ा। और दाऊद भाई अलग मुझे बुला रहे हैं, ग्रुप फोटो। हाँ भाई कैमरा मैन, जाने का नहीं। तो गाइस फाइनली हम मिल चुके थे पंचगांव पे। जैसे कि आप सब लोगों ने देखा कि बर्नआउट लग चुका था, और पहले ही मैं बर्नआउट मार के आया था और मेरा पैर भी जल गया। तो अब सीधे हम यहाँ से निकल रहे हैं, और बाइकों का लाइनअप है बहुत तगड़ा। और आज ना भाई कहर मचा दिया था यहाँ पे। ये देखो बर्नआउट के निशान इधर है नीचे, ठीक है। तो अब हम सीधे निकलेंगे भाई घर की तरफ, रोर करते हुए। आज दाऊद भाई बाइक पे नहीं है, आज दाऊद भाई है गाड़ी से, क्योंकि दाऊद भाई के ना हाथ में हो रहा है दर्द। अब निकलेंगे मोहित भाई विली मारते हुए।
यहाँ से सारे लोग निकल ही रहे हैं। ये वाली टोली अपनी नहीं है, अपनी टोली है दूसरी। भाई उड़ीसा है। तो गाइस राइड का मजा लो, क्योंकि जाते में तो कुछ हो नहीं पाया। अब जो होगा अब देखा जाएगा भाई कि बिलियाँ लगेंगी या नहीं लगेंगी। क्योंकि बिलियाँ तो लगेगी, क्योंकि भाई मोहित भाई साथ में है, तो बिलियाँ तो लगनी कन्फर्म्ड है। तो वेट कर लेते हैं थोड़ा, मोहित भाई का आ रहे हैं और बिलियों के मज़े दिखाते हैं, और थोड़ी सी आज रेस भी होगी। जैसे कि आप ऑलरेडी देख चुके थे कि आतंक कैसा मचा था जब थ्रोटल का पूरा शूट आउट हुआ था भाई। तो दबा के थ्रोटल्स की आवाज़ आ रही थी भाई, अमेजिंग। भाई कमेंट में बताना थ्रोटल्स की आवाज़ कैसे लगी है, एग्जॉस्ट सुनने में मज़ा आया या नहीं आया। और अगर ऐसी वीडियो बनाऊँ खाली थ्रोटल के ऊपर तो बताना, क्योंकि भाई ना मज़ा तो अब आएगा, क्योंकि सारी बाइक्स हो चुकी है फुल सिस्टम एग्जॉस्ट। और ये देखो भाई, ये भी भाई बहुत लाउड है यार, 1424 बहुत लाउड है। भाई लग गई बिल्ली, भाई लग गई बिल्ली। लगती है भाई। आवाज़ें आ रही होंगी गाइस, आवाज़ें आ रही होंगी भाई। फुल सिस्टम का मज़ा अलग है भाई। गाड़ी आ रही है, साथ में ही चल रहे हैं सारे। इतना गंदा बीच में इतने बड़े गड्ढे हैं, ऐसे गिर रहे हैं बाइक, पता ही नहीं चल रहा है यार। मैं तो नहीं आऊंगा, बहुत बुरा रोड है। बढ़िया अपना हाईवे जेवर पे सीधे 60 ऐसा खींचो यार, बीच में नहीं आता, कुछ बीच में नहीं है। बहुत गंदा रूट है यार ये। आज के विजेता भाई मज़ा पूरा आता है यार, कुछ भी बोलो। संडे मॉर्निंग राइड, सब कुछ भूल भाल के आगे।
हैं वो तो हुआ ही है, क्योंकि बर्नआउट भी लगा है, बिजली भी लगी है और भाई पीछे भी रहा हूँ मैं हज फिर से। तो भाई मज़ा पूरा है। और थ्रोटल की आवाज़ बताना भाई कैसी लगी आप लोगों को, क्योंकि एग्जॉस्ट सबके फुल सिस्टम हो चुके हैं और मज़ा अलग ही आ रहा है। तो गाइस जल्दी चलते हैं नए ब्लॉग के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।